ये जी बिल्लू बार साहब है। गांव में जो है ना इस तरह के नाई होते हैं, बार बिल्लू बार। गांव में आज धूप बहुत पड़ रही है और आज जो है ना सर्दी भी बहुत ज़्यादा है। फिर आज जो है ना धुंध बहुत ज़्यादा पड़ रही है, बहुत ज़्यादा धुंध है आज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाँव की सुबह। Hey there. Subscribe. इस टाइम मैं एक मौजूद हूँ विसंदे वाले का एक गांव है वहाँ पे। यहाँ की खूबसूरती आप देख सकते हैं, सुबह सुबह का टाइम है, इस टाइम दिन के 10 बज रहे हैं। तो ये मंजर आप अपनी आंखों से देख सकते हैं, कितना ही खूबसूरत और नेचर ब्यूटी। और हर तरफ आपको यहाँ पे हरियाली ही हरियाली दिखाई दे रही है।
माशाल्लाह ये हरियाली आप देख सकते हैं। इस टाइम मैं मौजूद हूँ रोहिला वाली का एक गाँव है वहाँ। बारिश है ये हल्की हल्की। ये हम माहौल चेक करें। ये जो है ना आज गर्दो गुबार बहुत सारा ये दूर हो गया। जो फ़िज़ा आलूदा थी माशाल्लाह बहुत बेहतर हो गई है। और जैसे सांस लेने में दुश्वारी होती थी उनकी वजह से वो भी इंशाल्लाह मसला हल हो गया। देखें इतनी खूबसूरत जो है ना इस टाइम जो है व्यूज़ आपको नज़र आ रहा होगा। ये बारिश हमारे पास रात की शुरू हुई है और सुबह तक रही है। तो अब जो है ना ये थोड़ी थोड़ी धूप निकली हुई है और ये सूरज भी है अब गुरूब होने वाला है। इस टाइम शाम के 4 बज रहे हैं। हमारे डेरे पे कुछ बंदे आए हुए हैं वो आप देख सकते हैं।